हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू योयो फार्मेसी यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, हम लोग डी फार्म सेकेंड ईयर का जो सब्जेक्ट है फार्माकोलॉजी एंड टॉक्सिकोलॉजी, उसमें ड्रग एक्टिंग ऑन रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट हम लोग देख रहे थे। ठीक है, इससे पहले हम लोग ये रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट देख चुके हैं, ब्रोंकोडायलेटर क्या होते हैं वो देख चुके हैं, साथ ही नेजल डीकंजेस्टेंट देख चुके हैं। अब हम लोग देखने वाले हैं कफ के बारे में जानते हैं कि कफ क्या होता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग ये इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको ऐसे ही जानकारी मेडिसिन से रिलेटेड और साथ ही बी फार्म और डी फार्म का जो आपका कोर्स है उससे रिलेटेड टॉपिक्स डिस्कस होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कफ जानते हैं कफ क्या होता है। कफ इज ए प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स, हेल्प्स टू एक्सपेल इरिटेंट मैटर फ्रॉम रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। कफ क्या है? कफ एक ये आपका प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है ना, जो कि आपका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है या रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उसमें जो भी इरिटेंट आ जाते हैं उसको एक्सपेल करवा देता है, बाहर निकलवाने में मदद करता है। अगर सपोज़ हमारे अंदर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर कुछ चीज़ फंस जाता है, या जब हम खाना खा रहे होते हैं तो कुछ खाने का पार्टिकल या पार्ट जो भी कुछ है हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में चला जाता है, तुरंत हम खास कर उसको कफ करके बाहर निकल देते हैं, एक्सपेल कर देते हैं, है ना। तो ये कफ क्या है? प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, ताकि हम लोग को कोई हार्म ना पहुंचे, हमारे बॉडी को हार्म ना पहुंचे, हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कोई इरिटेंट जा ना सके ना, अंदर कोई जा ना पाए। तो ये आपका प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। ये क्यों होता है? ये हम लोग के बॉडी को बचाने के लिए एक प्रक्रिया है, जो हमारे बॉडी जो कफ करके जो फॉरेन पार्टिकल या आपका ये इरिटेंट जितना भी इरिटेंट है ना, वो बाहर करवा देता है। कफ में भी यूज़फुल और यूजलेस। कफ जो है यूज़फुल भी हो सकता है और यूजलेस भी हो सकता है। यूजलेस नॉन प्रोडक्टिव कफ शुड बी सप्रेस्ड। जो नॉन प्रोडक्टिव कफ है ना उसको सप्रेस करना चाहिए। ठीक है, नॉन प्रोडक्टिव कफ मतलब जो जैसे सूखी खांसी जो होता है ना, इसमें खाली हम लोग खांसते रहते हैं, इसमें कुछ स्पूटम या बलगम नहीं निकलता है, झूठ मूठ का जब देखो खांसते रहते हैं, होता है ना, तो उसको सप्रेस करना चाहिए। ठीक है, यूजफुल प्रोडक्टिव कफ सर्व्स टू ड्रेन द एयरवे, इट्स सप्रेशन इज नॉट डिजायरेबल, मे इवन बी हार्मफुल। जो आपका जो ये प्रोडक्टिव कफ है ना, ये यूजफुल है। यूजफुल इन द सेंस, अगर आपका जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, हम लोग का जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, अगर इसमें म्यूकस का सिक्रेशन नहीं होगा, है ना, तो जो आपका ये बलगम है, जो बलगम है वो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर ही फंसा रहेगा, है ना। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट मतलब ब्रोंकाई, ब्रोंकोअल्स, ट्रैकिया, उसी में फंसा रहेगा और हम लोग हमेशा खांसते रहेंगे। तो अगर हम लोग को गीली खांसी होगी जिसमें बलगम स्पूटम आता है, तो वो जो म्यूकस जो आपका ये कफ है अंदर पड़ा हुआ है ना, बलगम जो पड़ा हुआ है उसको बाहर कर पाएगा, एक्सपेल कर पाएगा। तो हम लोग अगर एक्सपेल करेगा तो हम लोग का जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है एकदम क्लीन रहेगा। ठीक है, तो हम अच्छे से सांस ले पाएंगे। ठीक, चलिए आप देखते हैं कॉजेस ऑफ कफ, यानी कफ किन किन कारणों से हो सकता है। सम इम्पोर्टेंट कॉजेस ऑफ कफ आर अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। जो ये हम लोग का अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो है ना, इसमें किसी वजह से इन्फेक्शन हो गया हो तब कफ हो सकती है। ठीक है, एक्यूट लंग इन्फेक्शन, हम लोग का ये जो लंग है ना, इसमें अगर इन्फेक्शन हो गया हो तब खांसी आ सकती है। क्रोनिक पल्मोनरी डिजीज़, ये क्रोनिक, एक्यूट नहीं, क्रोनिक, अगर ज़्यादा पल्मोनरी डिजीज़ हो गया हो, है ना, तब भी खांसी आ सकती है। गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़, इसी को GERD बोलते हैं। ठीक है, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़, अगर ये बीमारी भी है तो आपको कफ आ सकता है। ठीक है, तो ये जो आपका इम्पोर्टेंट जो है कोजेस है जिसके वजह से आपको कफिंग या खांसी आ सकती है। इसके साथ कुछ दवाइयाँ हैं जिनके सेवन से या जिनके इंटेक से कफ हो सकता है या खांसी आ सकती है। तो देखते हैं ड्रग इंड्यूस्ड कफ, कौन कौन से वो दवाइयाँ हैं या जो ड्रग है जिनके वजह से कफिंग हो सकती है। सम ड्रग्स विच इंड्यूस कफ, जो कफ को इंड्यूस करते हैं वो कौन कौन सी ड्रग्स हैं। पहला है ACE इनहिबिटर्स, यानी एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर्स। सेकेंड वन इज बीटा ब्लॉकर्स। ठीक है, नेक्स्ट इज इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। नेक्स्ट वन इज आयोडाइड्स। लास्ट में इनहेल्ड ईथर्स। ठीक है, तो अगर आप ये दवाइयाँ ले रहे हैं तो आपको इसके साथ खांसी इंड्यूस हो सकती है, यानी कफ हो सकता है, तो कॉशन तो लेना पड़ेगा आपको। ठीक है।